फिजिकल में मैंने आपको बता दिया बच्चों कि रिटर्न में 20 गुने बच्चे पास किए जाएंगे, अर्थात 16,000 बच्चे, 16,000 से ज्यादा ही होंगे, 35 का भी 20 गुना लिया जाएगा तो 35 दूनी 70, 700, 16,700 बच्चे पास किए जाएंगे। ठीक है, और ये आपका 20 गुना ये रिजल्ट है बच्चों। और इसमें सीधी सी बात है बच्चों कि एक फिजिकल मेजरमेंट एंड एंड्योरेंस टेस्ट जो होगा वो केवल और केवल उनका होगा जो फिजिकली फिट हैं, जो इसमें हैंडीकैप लिए जा रहे हैं वो सीधे टाइपिंग देंगे। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं मेल में क्या होगा बच्चों। मेल में देखिए एक लिखा रहता है कि 40% लाने जरूरी हैं जनरल में, ईडब्ल्यूएस में 35% ओबीसी एससी एसटी को लाने ही होंगे, पर इनसे कुछ मतलब नहीं है। कोई ये सोचता हो कि 40 पे सिलेक्शन हो जाएगा 100 में से, नहीं, ये आपकी भूल है। पर ये यूं कहना चाहते हैं इससे कि भाई आपके 38 पे मेरिट जारी होगी, 16,000 बच्चे हमें नहीं मिल रहे मान लो 40 से ऊपर, तो हम मेरिट को नीचे नहीं लाएंगे चाहे हमें 16,000 से कम लेने पड़े। ये है बात। ठीक है बच्चों, इस बात का ये मतलब होता है बस। ठीक है, मेल कैंडिडेट्स की बात बता देता हूं बच्चों कि मेल कैंडिडेट्स के लिए फिजिकल है 7 मिनट में 1600, ये नॉर्मल के लिए है। कुछ की क्योंकि जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है, कोई एक्स सर्विसमैन है, तो जिनकी 30 से 40 एज है वो 8 मिनट में मारेगा 1600। ठीक है, 12.5 फीट लॉन्ग जंप है मेल के लिए, 3.5 फीट हाई जंप है, 11.5 फीट, फिर ये एज के हिसाब से थोड़ी कम हो जाती है। फीमेल्स को क्या करना है 30 अप टू 30। बेटा मैं कह रहा हूं रिटर्न क्लियर कर लो, फिजिकल में करवा दूंगा आपका, करो तो सही आप। 5 मिनट में 800 मीटर, बहुत ही आसान रनिंग है फीमेल्स के लिए। ठीक है, 9 फीट लॉन्ग जंप, बहुत सारी फीमेल्स ऐसी होती हैं जो आज तक कूदी नहीं है, उनको थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन शुरुआत में 3 फीट उनकी हाई जंप है। तो ये है फिजिकल। और बेटा हाइट और चेस्ट, और मैं बता देता हूं हाइट जो है वो मेल की 165 जो मैं पहले बता चुका हूं, 5 सेंटीमीटर की छूट है इन एरियाज, जो हिल एरियाज है उनसे। ठीक है, एसटी कैंडिडेट को भी 5 सेंटीमीटर की छूट है, केवल एसटी को, एससी को नहीं। सेंस ऑफ आइदर सर्विंग रिटायर्ड, जो दिल्ली पुलिस में नौकरी कर रहे हैं उनके बेटा बेटी, या दिल्ली पुलिस से अब वो रिटायर भी हो चुके हैं, तो वो भी उनके बच्चों को भी 5 सेंटीमीटर की छूट मिल जाती है हाइट में, इनको छूट मिलेगी बस। और बेटा जो चेस्ट है वो 78 से 82 ली जाती है इसके अंदर। ठीक है, आगे बच्चों और बता दूं फीमेल के लिए 157 हाइट है जो कांस्टेबल में, सेम हाइट है, लेकिन 5 सेंटीमीटर की छूट हिल एरिया वालों को भी है, गढ़वाली कुमाऊं उन सबको है ना। एससी एसटी, यहां एससी को भी एसटी को भी, मेल में सिर्फ एसटी को है। ठीक है, डॉटर्स ऑफ सर्विंग रिटायर्ड, वो दिल्ली पुलिस के जो बेटा बेटी है उनको तो मिलेगा ही। फिजिकल मेजरमेंट ये सब कुछ मैंने आपको बता ही दिया है। और आगे बच्चा मेडिकल स्टैंडर्ड में मैंने बता दिया 6/12 चल जाएगी विद और विदाउट ग्लासेस। ठीक है, या तो विद ग्लासेस हो या विदाउट ग्लासेस हो, सब चलेगा, लेकिन कलर विजन नहीं होना चाहिए। आगे बच्चों ये कंप्यूटर टाइपिंग और कंप्यूटर टेस्ट है। टाइपिंग 25 मार्क्स की पहले ही बता चुका हूं, और कंप्यूटर टेस्ट भी देना होता है, उसमें 3 चीजें पूछता है, एमएस वर्ड, एमएस पावर पॉइंट, एमएस एक्सेल। 10-10 नंबर का, नंबर जुड़ेंगे नहीं, पर 6 लाने जरूरी है। वर्ड में 10 में से 6, पावर पॉइंट में 10 में से 6, एक्सेल में 10 में से 6। तो ये सर बहुत मुश्किल है, नहीं, इसकी 10 दिन की ट्रेनिंग है आपकी बेटा, 10 दिन में इनमें परफेक्ट हो जाओगे तीनों चीज, बहुत आसान चीज है। अंडरलाइन कैसे करते हैं सर, यहां से लेके, जैसे मोबाइल में, ये मोबाइल में ऐसे होता है ना, सेव कहां से होगा कॉन्टेक्ट, तो आपको पता है भैया ऐसे करके क्रिएट न्यू और ये सब सेव कर लेते हैं, वही चीजें हैं ये, थोड़ी सी देर में सीख जाओगे इन सबको। ठीक है, तो इससे मत डरना कि भैया ये जो है ये जो आपका टेस्ट है कंप्यूटर टेस्ट, इसमें टाइम लगेगा, नहीं, इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। ठीक है।